दिन कौवा चिड़िया खाना बना रहा था और खाने से बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी, इसलिए वहाँ और भी चिड़िया आने लगे। तभी कौवा चिड़िया कहता है, जाओ जंगल में दोनों गए हैं, टूनी चिड़िया और मुनी, जाओ दोनों को बुला के आओ। खाना तैयार हो गया है, इसलिए उन्हें खाने के लिए बुला लो, जल्दी से जाओ। तभी उसके पास कौवा तोता चिड़िया आती है। वो कहती है, अरे वाह क्या बात है, बहुत अच्छा बन रहा है खाना। लेकिन कौवा चिड़िया कहती है, हाँ ये तो हमारे दाएं हाथ का खेल है। लगता है आज तुम बहुत उदास हो। हाँ, सर्दी आने वाली है और मेरे पास रहने को घर नहीं है और मुझ में इतनी ताकत भी नहीं है मैं जंगल में जाके लकड़ियाँ लाऊं और घर बना सकूं। देखो, यूं उदास बैठने से मुसीबत का हल नहीं निकलेगा। मैं तुम्हारा घर बनाने में मदद करूंगी ताकि सर्दी आने से पहले तुम्हारा भी एक घर हो। बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा। मुसीबत में हमें दूसरों की मदद करना चाहिए, उसे कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। तभी चिड़िया अपने घोंसले में सोचती है कि अब तो घोंसला बन गया है, अब चलो जाते हैं बाजार से सब्जी लाएंगे। और सब्जी लाने के लिए चिड़िया अपने रूम से थैला निकालती है और चोंच में दबाकर उसे बाजार की तरफ चली जाती है। बाजार जाते जाते सोचती है कि क्यों ना अपने दोस्त मिठू को साथ में ले लिया जाए। वो सीधा अपने दोस्त मिठू के पास चली जाती है और उसके पास जाकर कहती है, अरे मिठू तुम यहाँ हो? कोई बात नहीं, चलो हम बाजार जा रहे हैं, बाजार से कुछ खरीद कर ले आएंगे, अभी बहुत वक्त है, चलो बाजार से आते हैं। दोनों चिड़िया बाजार की तरफ चलने लगते हैं और कुछ ही देर में बाजार पहुंच जाते हैं। लेकिन ये चिड़िया दोनों हमेशा साथ रहती थी और एक दूसरे की बेहद मदद करती थी। तभी चिड़िया बाजार पहुंचती और वहां से फल सब्जियां लेती, जो भी उसे लेने का मन था वो वहां से ले करके अपने घर की तरफ चलने लगती। चिड़िया बहुत खुश थे क्योंकि सर्दी में आ गया था और उसका घर भी बन गया था और घर में सब कुछ ठीक ठाक था। तभी सारे चिड़िया घर आते हैं, कौवा चिड़िया सबको खाना खिलाता है और सब खुशी खुशी अपनी जिंदगी गुजारने लगते हैं। मिठू चिड़िया भी उसके पास आ जाती है और कौवा चिड़िया वो सब खाना खा करके मस्ती करते रहते हैं। कौवा चिड़िया ये देखकर बहुत खुश होती है कि चलो ये बहुत अच्छी बात है कि सारी चिड़िया जंगल की एक जगह बैठकर खाना खाती है, ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है और उनमें कभी लड़ाई भी नहीं होती। तभी चिड़िया आकर कहती है कि हमने जंगल में एक अजीब सा मिठू देखा है जो हाथ में तलवार लिए है और सब कुछ बता देता है। वो चिड़िया बिल्कुल शेर की जैसा था, उसका रंग भी शेर के जैसा था। तभी मिठू चिड़िया ये देखने के लिए उसके पास पहुंच जाती है और वो बातें करने लगती है कि तुम हो कौन और कहां से आए हो। कौवा चिड़िया भी वहां आती है और यही बात पूछती है कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो और तुम्हारे हाथ में ये छुरी क्या कर रही है। ये सब चिड़िया के लिए अच्छी बात नहीं है, तुम्हें ये सब नहीं होना चाहिए था, आखिर तुम हो कौन, हमें बताओ। वो कहता है, मैं एक खतरनाक तरह का एक जीव हूँ, मैं तुम्हें मारूंगा। तभी ये सुन करके टूनी चिड़िया वहाँ आती है और कहती है, ओ भाई साहब
ये जंगल है, यह किसी का दादागिरी नहीं चलेगी। तुम अपना काम करो, बोरिया बिस्तर बांधो और निकलो। मुझे सिगरेट फूकना है, मुझे धुआं निकालना है, तुम निकलो। तभी टूनी चिड़िया अपनी सिगरेट पी करके वहाँ फूकने लगती है। ये देख करके वो हैरान हो जाता है और कहता है, अरे बाप रे बाप, ये मैं क्या देख लिया। आजकल तो जंगल में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा। ये क्या हो रहा है आखिर? सिगरेट कौन पीता है चिड़िया?